टॉपिक पर चलने से पहले यदि आप इलाहाबाद हाई कोर्ट की या फिर किसी में टाइपिंग करनी है तो आपको टेस्ट मेंटोर एक अच्छा सा वेबसाइट मिल जाती है। यहाँ पर हर एक एग्ज़ाम की प्रैक्टिस आपको मिल जाएगी। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं टाइपिंग से रिलेटेड, जैसे इलाहाबाद हाई कोर्ट की ही बच्चे टाइपिंग कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप यहाँ से इलाहाबाद हाई कोर्ट की टाइपिंग अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और साथ में अच्छी बात यहाँ पर है, अगर आप कोई भी चीज़ यहाँ पर कोई भी इनका लेते हैं तो एक ऑफ़र चल रहा है मेरा। अगर आप कूपन कोड लगा देंगे इसमें धर्म DHARAM20, तो आपको यहाँ 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके साथ में अगर आपको कोई भी क्वेरीज हो, किसी तरह की डाउट्स हो किसी भी एग्ज़ाम, तो मैं पर डे रोज़ रात लाइव 9 बजे आता हूँ रात में, तो आप मुझसे ऑनलाइन जुड़ सकते हैं। आपकी जो भी क्वेरीज हो, जो भी डाउट्स हो, आप यहाँ से मुझसे पूछ सकते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट टाइपिंग ग्रुप सी की बात करेंगे हम कि क्या जिन बच्चों के नंबर 90, 85, 94 ये नंबर आए हैं, तो क्या वो बच्चे टाइपिंग में सिलेक्ट होते हैं या नहीं होते हैं, बाद में फाइनल सिलेक्शन उनका होगा या नहीं होगा, इसके बारे में बात करेंगे। और हम एक आपका जो लास्ट ईयर का सिलेक्शन हुआ था लोगों का, बच्चों का, उसके बारे में कंपैरिजन करेंगे। ये शायद थोड़ा सा आपको आंखें खोलने वाला वीडियो होगा और आपको थोड़ी सी एक कंपैरिजन वीडियो आपके लिए होने वाला है कि आपको कितनी और तैयारी करनी पड़ेगी, कितनी टाइपिंग में स्पीड आपको और निकालनी पड़ेगी। हालांकि छोटा सा शॉर्ट वीडियो है, इसमें ज़्यादा आपको कुछ करना नहीं है। बस मैं पुराना वीडियो आपको दिखाऊंगा, पुराना पीडीएफ दिखाऊंगा कि जिसमें बच्चों के कितने नंबर रिटन में थे और कितने उन्होंने टाइपिंग में नंबर गेन किए, और कितने ऐसे बच्चे थे जो टॉपर थे, 85, 86, 90 नंबर थे लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। लेकिन कितने बच्चे ऐसे थे जिनके 77 या 78 नंबर थे, लगभग 10 नंबर उनके कम थे लेकिन उनका भी फाइनल सिलेक्शन हो गया। इसके बारे में बात करने वाले हैं, तो शायद आपको और ज़्यादा डेटा क्लियर हो जाए कि आखिर ऐसा भैया क्यों बोल रहे थे कि जिनके ज़्यादा नंबर होते हैं उनका सिलेक्शन क्यों नहीं होता है। तो सबसे पहले बात ये जो मैं आपको पहले बता रहा था कि जब आप टाइपिंग करें तो टाइपिंग में आपको एक बात ध्यान देनी है कि आपको कोशिश करिए कि आप 8 मिनट में टाइपिंग अपना फिनिश कर दीजिए। 8 मिनट में फिनिश करने के बाद में आप जितना भी आपका मैटर है 250 वर्ड और 300 वर्ड का सारा सारा आपको टाइप करना है। और टाइप करने में जो गलतियां होंगी, गलतियां हटाने के बाद में आपको नंबर मिलेंगे। नेट स्पीड मैंने आपको बताई, नेट स्पीड आपकी 25 और 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। उसी के बाद में आपको आपके जो नंबर होंगे उसका काउंट किया जाएगा और उन काउंट करने के बाद में नंबर को आपको सिलेक्शन में नंबर दिए जाएंगे सिलेक्शन के लिए। ये अब देखिए, इतना तो समझ ही गए होंगे। गलतियां 2-3 बार मैं वीडियो बना चुका हूँ, अब इसमें कुछ बनाने की वाली बात नहीं है कि और क्या इसमें बताया जाए। और हम अब चलते हैं सीधे गूगल पर। अब गूगल पे आपको एक चीज़ देखनी है। ये हम आ गए गूगल पे, यहाँ पर आप लिखिए इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी टाइपिंग नंबर्स रिजल्ट पीडीएफ। चाहें तो आप इसको 2x पर देख लीजिए। हम अब जब इसको इस तरह से करेंगे तो हमारे पास में एक ये पीडीएफ निकल कर आएगी सामने। हम इस पहली पीडीएफ पर ही क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद एक पीडीएफ डाउनलोड होगी। देखो ये पीडीएफ आ गई। अब यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये 2018-19 का रिजल्ट है। इसके बारे में बात करेंगे। अब यहाँ पर हम लोग ये सारा किसी का नाम नहीं देखते हैं, किसी का कोई चीज़ नहीं देखते हैं, सिर्फ हम कंपैरिजन करेंगे ओबीसी का, एससी ओबीसी जनरल के बारे में, और साथ में उन्हें कितने में से कितने नंबर मिले। इससे पहले आप ये जान लो कि 2018 की जो कट ऑफ गई थी वो जनरल की गई थी नियरली 126.8, मतलब लगभग 127 नंबर जनरल कट ऑफ गई थी। साथ में जो ओबीसी कट ऑफ गई थी ओबीसी की, वो गई थी 119.2, एससी की गई थी 114 नंबर पे, और एसटी गई थी 93। ये कट ऑफ गई थी आपकी। अब इसमें होता क्या है कि हम लोग देखते हैं कि क्या हुआ था। जैसे जनरल की है 126। अब देखो सबसे पहले नंबर पे हमारा कौन है, ओबीसी है। ओके, अब ओबीसी वाला क्या बंदा है, इसके 78 नंबर तो रिटन में नंबर थे,
21 नंबर थे इंग्लिश टाइपिंग में, हिंदी थे 14 नंबर। अब देखो ये जो लड़का है ये 5 नंबर से डिस्क्वालीफाई हो गया। अब अगर इसके हिंदी में 14 की जगह 20 नंबर होते तो इसके नंबर बन जाते 6 नंबर ऐड होते 120 से क्वालिफाई हो जाता है, क्योंकि 119 पे कट ऑफ गई थी और लेकिन यहाँ पर 14 नंबर उसके थे। तो क्या है कि यहाँ पर इसके नंबर रिटन में भी ठीक थे लेकिन हिंदी टाइपिंग इसको निकाल देगी। अब देखो ये 78 नंबर इसके दूसरे बंदे के, 23 नंबर यहाँ पर भी हैं, 25 नंबर यहाँ पर, 126 ये सिलेक्ट हो गया होगा। 77 नंबर, देखो यहाँ नंबर सही थे इसके, लेकिन यहाँ पर इनके टाइपिंग में दोनों के रिजल्ट बेकार हो गए। 98 नंबर। अब हम लोग कोई नंबर ऐसा देखते हैं जो थोड़ा सा देखिए 80 नंबर, ये हैं फीमेल कैटेगरी हैं 80 नंबर पे, लेकिन ये नंबर अच्छे थे 80, लेकिन टाइपिंग नंबर कम आ गए इसलिए बाहर हो गए यहाँ से। ये आप कंपैरिजन यहाँ से देख सकते हैं। अब देखो हम लोग नीचे कहीं आते हैं, देखो ये 83 नंबर, कितने अच्छे नंबर थे, लेकिन हिंदी में केवल 8 नंबर बाहर। 81 नंबर, 24 नंबर, 25 नंबर सिलेक्टेड। 85 नंबर, अब देखो ये जो है ये ओबीसी का है, 16 नंबर, 19 नंबर। अब यहाँ पर क्या देखो, यहाँ पर हिंदी इंग्लिश में भी कम नंबर मिले, हिंदी में भी कम नंबर मिले, लेकिन रिटन में नंबर अच्छे थे, इसलिए ये 1 नंबर से सिलेक्ट हो गया बच्चा। साथ में अब नीचे देखो 82 नंबर हैं, 12 9, देखो ये वाला 82 12 नंबर, 9 नंबर डिस्क्वालीफाई। कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपको टाइपिंग में नंबर, यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जिन बच्चों के 82 80 नंबर भी हैं वो भी बाहर हो गए। 119 नंबर पे ये सिलेक्ट हो गए होंगे, ये सिलेक्ट हो गए, 80 में है, कट ऑफ कम गई थी। अब देखो नीचे चलते हैं कहीं पर 83, अब देखिए इसके 83 नंबर, 1 नंबर 8 नंबर, टोटल कितने 93 नंबर बाहर। ओके, इस तरह से आप ये पीडीएफ देखिए पुरानी, कंपैरिजन करिए कि देखो यहाँ पर कितने अच्छे नंबर थे, 81 नंबर, 23 नंबर इंग्लिश में आ गए, लेकिन हिंदी से ये बाहर हो गए, 1 नंबर से बाहर हो गया, 113 नंबर सिर्फ। और खैर 8 नंबर हैं, मिनिमम 10 नंबर तो लाने ही होते हैं, तो वैसे भी बाहर हो जाते ही है। अब देखिए ये वाला 84 नंबर, ये जनरल से हैं, 84 नंबर, 16 नंबर और केवल 8 नंबर। 84 नंबर बहुत अच्छे नंबर थे, लेकिन क्योंकि इनको टाइपिंग हिंदी की नहीं निकाल पाए इसलिए ये बाहर हो गए। तो ये एक पीडीएफ मैंने आपको दिखाई है, इस पीडीएफ से आप अपना कंपैरिजन कर सकते हैं कि आपको कैसी अपनी टाइपिंग लेकर चलनी पड़ेगी। अगर आपके नंबर थोड़े कम हैं और आपको लगता है कि हमारी टाइपिंग से निकाल सकते हैं, तो आप अपने टाइपिंग को और अच्छा करने की कोशिश करिए। ओके, अब यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी कि जो बच्चे हिंदी में 24, इंग्लिश में 24 नंबर ले पा रहे हैं मैक्सिमम, आप देखो यहाँ पर कि यहाँ पर 24 23, ये कितना अच्छा बच्चे ने टाइपिंग करी होगी, निकल गए होंगे यहाँ पर। और देखो 81 87, देखो अभी तक जितने पीडीएफ ऊपर से हम लेकर आ रहे हैं सबसे टॉप पे चल रहा है 87, जनरल से हैं, सबसे अच्छे नंबर इसके रख रहे हैं, लेकिन इंग्लिश में 12 और हिंदी में 9 नंबर बाहर हो गए। तो इस तरह से 83 80 जितने देखो सारे के सारे आप यहाँ से इस पीडीएफ को जो मैंने बताया वहाँ से आप देख सकते हैं और अपना कंपैरिजन कर सकते हैं कि हमें किस तरह से अपनी स्पीड को लेकर चलना पड़ेगा कि हमारा अगर नंबर कम है तो स्पीड में इतना मेंटेन कर लें कि हम लोग वहाँ से निकल जाएं। अब एक चीज़ आप नोटिस करने वाली ये है, यहाँ पर आप देखिए कि बहुत ही कम ऐसे बच्चे आपको देखने को मिल रहे हैं कि जिनके नंबर तो 85 से ऊपर हैं। अगर उन्होंने इंग्लिश की निकाल दी स्पीड अच्छी निकाली, हिंदी में कम रह गए, या हिंदी में स्पीड निकाल दी इंग्लिश में कम रह गए, या दोनों में जो स्पीड निकाल दी तो रिटन में नंबर कम है, आपको बहुत से बच्चे ऐसे मिल जाएंगे। तो खैर पुराना है ये, और उससे मतलब नहीं, अब हर बार तो ऐसी बात होगी नहीं। अगर आपके नंबर, अब यदि ये वाला देख लीजिए 23 नंबर, यहाँ कल 11 नंबर रह गए, लेकिन आप लोग ये गलती मत करिएगा। मेरा मानना ये कि आप लोग इस गलती को बिल्कुल मत दोहराएं। अगर आपके नंबर अच्छे हैं, अब ये वाला बच्चा देख लीजिए 80 नंबर हैं, अच्छे नंबर 24 भी हैं, 21 भी हैं, सिलेक्टेड है, ये क्या बात है। 83 नंबर, 81, देखो सारे के सारे आप पीडीएफ देखते चले जाओ। अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। अब ये देखिए कितना मेहनत करी होगी, 84 नंबर यहाँ पर है उसके, 24 नंबर यहाँ, 24 नंबर यहाँ, सिलेक्टेड 132 नंबर। तो इस तरह से आपको भी अपना मेंटेन करके चलना है। जनरल का बच्चा है और मेल है, 96
कि इसकी डेट ऑफ बर्थ है। इस तरह से आपको चलना है। जो भी बच्चे 85, 80, 81, 82, 83, 84 लेकर चल रहे हैं, तो वो अगर ये टारगेट लेकर चलें कि हमें हिंदी में भी 24, 25 अगर नहीं ला पा रहे हैं, तो आप लगभग 2300 नंबर लेकर आएँगे। अब आप एक चीज़ यहाँ पर और देखो, जो बताना चाह रहा हूँ कि हार्डली बहुत ही कम ऐसे बच्चे मिल रहे हैं जिनकी लगभग 24, 23, 24, 23, 24 की जा रही है। अगर ऑन एन एवरेज देखा जाए तो जो नंबर मिल रहे हैं टाइपिंग में वो 16, 15, 16, 15 इसी तरह से दिख रहे हैं। 18, 16, 15, 18, 16, 15, 18, 16, 15 यही आपकी देखने को मिल रही है। तो 24, 25 भी हैं, 24, 25, 23 भी हैं जिन्होंने टाइपिंग करी, लेकिन अगर आप 14, 15, 16 लेकर चलेंगे तो आपके यहाँ पर टाइपिंग में सिलेक्शन फाइनल नहीं हो पाएगा। तो यहाँ से एक सीख आपको ये मिलेगी कि जितने बच्चे टाइपिंग कर रहे हैं वो ये ध्यान रखें कि आप अपना टारगेट लेकर चलो 23 नंबर हिंदी और 23 नंबर इंग्लिश। तो मिनिमम लेकर चलो ही चलो, मैक्सिमम की कोई बात ही नहीं। और जो आपका पैसेज आपको दिया जा रहा है, उसको आप कोशिश ये करिए कि उस पैसेज को आप 8 से 8:30 तक ख़त्म कर दो हर हाल में। स्पीड आपको इतनी लेकर चलनी पड़ेगी। और पैसेज इतना हार्ड आता नहीं है, अगर आप प्रॉपर घर में प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप निकाल ले जाएंगे। इलाहाबाद हाईकोर्ट की टाइपिंग थोड़ी मायने रखती है। अगर नंबर दे रहे हैं तो नंबर किसी जो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सोचा होगा, तो कुछ सोच समझ के नंबर वो आपको देते होंगे। ओके, आपको टाइपिंग करनी है। टाइपिंग के लिए मैंने बताया कि टेस्ट मेंटोर करके जो ऐप है, वहाँ पर आप अपना टाइपिंग के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आप मेरा कूपन कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।